अगर तुम छींक रोक लेते हो तो संभल जाओ, क्योंकि तुम्हारी बॉडी एक दिन खुद एक्सप्लोड कर सकती है। डॉक्टर्स के हिसाब से छींक रोकने पर तुम्हारे नोज और लंग्स में इतना प्रेशर बिल्ड होता है कि एयर बस्ट से नर्व डैमेज हो सकती है। 2018 में एक यूके के आदमी ने छींक रोकी थी और उसके गले के अंदर माइक्रोस्कोपिक टीयर आ गया। उसका नेक लिटरली बैलून जैसा स्वेल हो गया था। तुम्हारा बॉडी छींक को इजिली करता है क्योंकि लंग्स का डिफेंस सिस्टम है वायरस, बैक्टीरिया और डस्ट को बाहर फेंकने के लिए। तो नेक्स्ट टाइम जब छींक आए रोकना मत, वरना बॉडी खुद एक्सप्लोजन मोड में चली जाएगी। मैं हूं आयुष और अगले पार्ट में बताऊंगा कैसे एक हिकअप इंसान की जान ले सकता है। तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।